तो कैसे आप लोग इस बाइक को ख़रीदने का सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लो। हो सकता है आपके पैसे बच जाएं और अगर जिन लोगों ने ये बाइक को ख़रीद लिया है हो सकता है उनको आगे चल के ये वीडियो हेल्प कर दे। तो मिलते हैं आगे। आपको बहुत सारी चीज़ें बतानी है इस वीडियो में। थोड़ा सा अंधेरा हो गया है, प्लीज़ थोड़ा सा बस एडजस्ट कर लेना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। इसके लिए मैं आप सबके लिए बना रहा हूँ। जो मेरे साथ हुआ है मैं नहीं चाहता आप सबको भी वो फेस करना पड़े, इसके लिए ये वीडियो ज़रूर देखना। अगर इस बाइक को आप ख़रीदना चाहते हो इसके लुक्स की वजह से और फीचर्स वगैरह की वजह से तो प्लीज़ रुक जाओ, हो सकता है आपके पैसे बच जाएं। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस बाइक में इतनी प्रॉब्लम्स आ चुकी है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ चुकी है कि मैं परेशान हो चुका हूं लिटरली। अगर आप मेरे चैनल पे जाओगे तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स वाली वीडियोस दिखेंगी। मतलब एक के बाद कुछ प्रॉब्लम आ रही है, दूसरे के बाद कुछ प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ही आप एक चीज़ ठीक करते हो वैसे ही आपको दूसरी प्रॉब्लम तुरंत मिलती है। मैंने इनिशियल डेज़ में ही अपना शॉकर चेंज करवा दिया। शॉकर के बाद इसमें मैंने और जो चीज़ चेंज कराई है वो इंजन में जो किट अपग्रेड हुआ था वो हुआ था। उसके बाद अभी फ़िलहाल में मुझे बहुत ज़्यादा जो इंजन नॉइस वाला प्रॉब्लम आ रहा था वो था। अब वो भी थोड़ा सा ये हुआ कि चलो कोई नहीं यार, हो सकता है ये प्रॉब्लम मुझे ही आ रही हो या और बाइक्स में ना हो, तो उससे भी मैं चलो कोई नहीं, मतलब कुछ नया ट्राई करता हूँ, इंजन ऑयल चेंज करता हूँ या कुछ करता हूँ, उसके लिए भी चलो ठीक है। पर अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा हो तो मैंने डिस्क ब्रेक के बारे में बात किया था, जो फ्रंट डिस्क ब्रेक है उसके बारे में बात किया था। वहाँ से मुझे बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, मतलब लगातार एक इरिटेटिंग साउंड आता है जब आप चलते हो, चू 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 करके बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। और कहीं ना कहीं ये जो आवाज़ है और ये जो जब आपका टायर लगता है और जब स्मूथ नहीं चलता है टायर, और मतलब जो रोटेट होता है वो स्मूथली नहीं होता है, तो ये कहीं ना कहीं आपके माइलेज पे भी फ़र्क डालता है और जो आपका राइडिंग एक्सपीरियंस है उसके ऊपर भी फ़र्क डालता है। तो जब आपकी बाइक बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं चलेगी, टायर्स आपके अच्छे से घूमेंगे नहीं, तो कहीं ना कहीं वो जो माइलेज वाला प्रॉब्लम है एग्जैक्टली वो तो होता ही है। बट आपका जो राइडिंग है, मतलब जो स्टाइल है, राइडिंग स्टाइल, और प्लस उसके बाद जो आपका राइडिंग एक्सपीरियंस है वो पूरा ख़राब हो जाता है। और चाहे कितना भी आपको लुक्स सामने से मिल जाए, सामने वाला अप्रिशिएट करे आपके बाइक के लुक्स के लिए, बट वो सारी चीज़ें मैटर नहीं करती अगर मैकेनिकल चीज़ें इतनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो। एग्जैक्टली क्या हुआ उसके बारे में बात करते हैं। अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा हो तो मैंने फ्रंट डिस्क के बारे में बात किया था, मैंने उसका रिप्लेसमेंट डाल दिया था कि हो सकता है इस डिस्क ब्रेक जो है टेढ़ा होगा तो उसकी वजह से वो लगातार चिपक रहा होगा, उसकी वजह से आवाज़ आ रही होगी। वो मैंने रिप्लेस कराया नया वाला, उसके बाद भी मतलब आवाज़ लगातार आ रही थी, लगातार आ रही थी। उसके पीछे भी एक बहुत बड़ी चीज़ हुई थी, वो भी बताता हूँ आपको। जब डिस्क ब्रेक रिप्लेसमेंट के लिए गया तो पहले तो मुझे बोला गया था कि ये वारंटी में चेंज हो जाएगा, सिर्फ आपको एक छोटा सा क्लेम अमाउंट देना है 50 रुपीज़ का या 100 रुपीज़ का, बाकी आपका ये वारंटी में चेंज हो जाएगा। बट जब मैं सर्विस सेंटर में चेंज करवाने के लिए गया तो उन्होंने बोला कि ये एक्सीडेंटल में चेंज होगा, मतलब आपको ये अपना इंश्योरेंस क्लेम करना पड़ेगा और ये इंश्योरेंस में जाके चेंज होगा और आपको बाइक कम से कम 2-3 दिन के लिए रखनी पड़ेगी यहाँ पे। इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो मेरी बाइक है वो ना ही एक बार भी एक्सीडेंट हुई है, भगवान की मतलब कृपा से ये मतलब अभी तक कुछ भी एक्सीडेंट नहीं हुआ है बाइक पे, और ना ही आपको कहीं पे भी डेंट दिखेगा। आप देख रहे हो मेरी बाइक पूरी शाइन मार रही है क्योंकि मैं बहुत अच्छे से चलाता हूँ। अगर आपको ये मतलब क्लेम करना है बाइक का कोई भी पार्ट चेंज करने के लिए इंश्योरेंस में, तो जो आपका बाइक का वैल्यू है वो थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाता है या फिर बोलो तो कम हो जाता है। जब आप कभी भी मतलब अपने बाइक का जो इंश्योरेंस क्लेम करते हो तो आपके बाइक के वैल्यू के ऊपर फ़र्क पड़ता है। ये डिस्क ब्रेक चेंज भी करा देता, मींस प्लेट जो है वो चेंज भी करा देता, तो मैं सोच रहा था एक बार चेक कर लिया जाए, क्या पता है इसकी वजह से वो साउंड हो ही ना। और एग्जैक्टली वैसा ही हुआ। ये जो प्लेट है ये चेंज करने के बाद भी आवाज़ लगातार आ रही थी, बल्कि बोला जाए तो उसमें ज़्यादा आ रही थी। मतलब जो नया वाला डिस्क प्लेट था उसमें ज़्यादा तेज़ आवाज़ आ रही थी, चू चू वाली, और लगातार आ रही थी। इसमें मतलब लगातार नहीं आती, कई बार आता है कई बार नहीं आता है, बट उसमें नए वाले में वो लगातार आवाज़ आ रही थी। अब मैं इतना ज़्यादा इरिटेट हो गया हूँ उस चीज़ों से, क्योंकि वहाँ पे कैसे कैसे करके मेरे को मतलब ठीक करके दे दिया था सर्विस सेंटर में, और ये प्रॉब्लम सेकंड सर्विस के बाद से आ रही है, सेकंड सर्विस के बाद से ही आ रही है ये प्रॉब्लम। और इस प्रॉब्लम को मैं लगातार कई बार दिखा चुका हूँ सर्विस सेंटर में। वो बोलते हैं ये प्रॉब्लम है, साफ़ कर लिया, कुछ कर लिया, वो बोलते हैं ठीक हो जाएगा, फिर मैं चला आता हूँ। एक्चुअली मैं सर्विस सेंटर जो मेरा है वो बहुत ज़्यादा दूर है, ऑलमोस्ट 40-45 किलोमीटर दूर पड़ता है, तो आप बार बार सर्विस सेंटर विज़िट नहीं कर पाते हो चाहे कितना भी प्रॉब्लम हो। आप सोचते हो कि चलो नेक्स्ट टाइम जब जाएंगे तो दिखा देंगे,
ऐसा करके मैं कई बार दिखाते गया 3-4 बार 5 बार दिखा चुका हूँ, बट ये प्रॉब्लम मेरी सॉल्व ही नहीं हो रही है। और इतना ज़्यादा इरिटेट हो चुका हूँ मैं सर्विस सेंटर से कि आप सोच भी नहीं सकते। इरिटेट इसलिए हो गया हूँ क्योंकि कई लोग बोल रहे हैं कि ये जो प्लेट है ये प्लेट का प्रॉब्लम है। कई लोग बोल रहे हैं कि आपने एक्सीडेंट किया होगा, साइड से लगा होगा, तो ये जो अलॉय व्हील है वो टेढ़ा हो गया होगा, उसकी वजह से मतलब ये चीज़ें हो गई होगी। अब आप कहीं से भी देख सकते हो, आप कहीं से भी देख लो, कहीं पे भी आपको ऐसा एक स्क्रैच दिख रहा है जिससे लगे कि हाँ ये बाइक एक्सीडेंटल है, या किसी ने थोड़ा भी आगे धक्का मारा है बाइक को साइड से, इधर से साइड से, कहीं से आपको नहीं लगेगा। और कंपनी वालों का एक्सक्यूज़ इतना ज़्यादा एक्सक्यूज़ है कि मैं मतलब लिटरली एकदम परेशान हो चुका हूँ इस बाइक को लेने के बाद। और एक महीने में एक के बाद कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आते ही जाती है। इस बाइक को लिए हुए 10-11 महीने हुए हैं और इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर ली है मैंने कि मैं सोच भी नहीं सकता था कभी, मतलब कि इस लुक्स को देख के मैंने बाइक ली है और इतना ज़्यादा बाद में परेशान होना पड़ेगा मुझे। लिटरली इरिटेट हो गया हूँ मैं इस बाइक को लेने के बाद, क्योंकि जो प्रॉब्लम्स है वो 1-2 प्रॉब्लम होती है तो चलो वो बोलता है आदमी कि चलो ठीक है सही हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, सर्विस सेंटर में दिखाता हूँ। और एक तो सर्विस भी ऐसा है कि आप मतलब रिलाई नहीं कर सकते भाई कि मतलब आप लेके जा रहे हो सर्विस सेंटर में और उसके बाद वो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करवा के ही आओगे। मैं लिटरली एकदम परेशान हो गया हूँ हीरो के सर्विस से, इस बाइक से। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, अगर आपको मतलब लुक्स नहीं चाहिए, थोड़ा लुक को कॉम्प्रोमाइज़ कर दो यार, मत लो इस बाइक को। लिटरली परेशान हो जाओगे भाई, लिटरली परेशान हो जाओगे। इतना प्रॉब्लम आ चुका है इस बाइक में ना कि मैं बता सकता हूँ। प्लस ये जो सीट वाला प्रॉब्लम है वो तो मतलब जब तक ये बाइक है आपके पास तब तक तो रहेगी ही रहेगी। अगर आप 125 सीसी में ले रहे हो तो ऑब्वियसली आप अपनी फैमिली को भी बिठाओगे, ये सीधी सी बात है। मतलब जनरली लोग फैमिली मेम्बर्स और ये सारी चीज़ों को सोच के ही लेते हैं कि बाइक ऐसा लो जिसमें आपके मतलब घर की जो लेडीज़ वगैरह हैं वो भी आराम से जेंटली बैठ पाएँ। बट ये बाइक में वो वाला भी प्रॉब्लम है। अब मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि अगर आप ये बाइक को मतलब आपको लुक्स से मैटर नहीं है, मतलब लुक्स वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए, तो भाई मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप कोई भी आप दूसरी बाइक की तरफ जाओ, या आपको रेडर पसंद है तो आप रेडर की तरफ जाओ। किसी ने एक चीज़ बहुत सही बोली है कि बाइक थोड़ा जब चल जाए मार्केट में 2-3 साल तब किसी नई बाइक को लेना चाहिए। और मैंने इनिशियल डेज़ में ही बाइक को ले लिया था लॉन्च होने के, उसके बाद से ही प्रॉब्लम आ रही है। तो मे भी शायद ये मेरी गलती है या मेरे बाइक में प्रॉब्लम आ रही है, ये मुझे नहीं पता। अगर आपके बाइक में ये सारी प्रॉब्लम आ रही है कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आप ये डिस्क वाला प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तब भी कमेंट में ज़रूर बताना, या फिर कुछ अलग ही प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो तब भी कमेंट में ज़रूर बताना। मे भी शायद मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ। इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में।